अरे ओ बदमाश, मेरी दादी से कब तक 10 करोड़ रुपए मांगेगा? तू उसकी गाय ले जा रहा है? पैसे लेके आना, तभी गाय वापस मिलेगी। दादी, क्या हुआ? आप रो क्यों रही हो? अरे बेटा, मैंने मुखिया से 10 करोड़ उधार लिए थे। अब उसका बेटा हमारी गाय जबरदस्ती ले गया है। दादी, चिंता मत करो। हल्क है ना, मैं तुम्हारी गाय जरूर वापस लाऊंगा। सुनो सुनो गांव वालों, हमारे गांव में रेस का कंपटीशन होने वाला है। जो जीतेगा उसे मिलेंगे पूरे 10 करोड़। 10 करोड़। आज हल्क ये मुकाबला जीतकर दादी की गाय छुड़ाएगा। आज के कंपटीशन का इनाम है 10 करोड़ रुपए। रेडी, 1 2 3। दोस्तों, लाइक और सब्सक्राइब करके हल्क की मदद करो ताकि मैं ये मुकाबला जीतकर दादी की गाय वापस ला सकूं। और आज का विनर है डैड हल्क। उसने जीत लिए हैं पूरे 10 करोड़। ये लो अपने 10 करोड़ और मेरी दादी की गाय अभी वापस दो। ठीक है हल्क भैया, ले जाओ अपनी गाय। अरे दादी देखो, मैं मुखिया के बेटे से हमारी गाय वापस ले आया हूँ।